आज के मौसम का ये हाल है कि ऊपर से अल्लाह की रहमत बरस रही है, लेकिन लगता है फ्लड का टैंक लीक हो गया। आदाब, मेरा नाम अफशा है और ये देखो दरिया का मूड भी फुल रोमांटिक चल रहा है। लेकिन इस रोमांटिक मूड के चक्कर में बेचारे लोगों का समा दरिया में फ्री स्विमिंग कर रहा है। यहाँ की सड़कों में बारिश के बाद आयो मैं नाली में गिर गई। कैमरा बंद करो, रिकॉर्ड हो गया क्या? और ये हमारी सड़कों का सीन। आजकल रोड कम स्विमिंग पूल ज्यादा लगती है और यहाँ की ट्रैफिक पुलिस भी सोच रही होगी लाइसेंस चेक छोड़ो, अब स्विमिंग स्किल चेक करते हैं। तो सरकार से अपील की जाती है कि इस बारिश को अब रोका जाए, वरना अगली बार हम स्कूटी की जगह बोट की रजिस्ट्रेशन करवाना शुरू कर दें। अल्लाह करे ये बारिश खुशी लेकर आए, नुकसान कम। और जो लोग रोड पर ट्रैवल कर रहे हैं प्लीज ध्यान से चलना, वरना कार से ज्यादा आपकी चप्पल पानी में सेल करेगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।